हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे टेस्क्यू DX सिरप के बारे में, जो कि आप देख सकते हैं ये ब्लू क्रॉस कंपनी द्वारा बनाया जाता है। ये ड्राई कॉज सिरप होती है, कहने का मतलब सूखी खांसी के लिए बेसिकली होती है। और इसके कंटेंट्स के बारे में बात करें तो आप जैसा कि देख सकते हैं, डेक्सोमेथार्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनरमाइन मैलेट, फिनेलेफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड युक्त होता है। और हम आपको दिखाते हैं इसके MRP 99 रुपये 100 ml की सिरप होती है। और कैसी भी खांसी हो आप इसे यूज कीजिए, बेहतर रिस्पांस मिलेगा। और इसकी डोज आप अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए निर्धारित खुराक पर ही लें।